My name is Naila Tariq and we are the students of class 7. So let us start our program. As we are Muslims, so we start our day with the greatest name of Allah, who is the most beneficent and most merciful. दुनिया की किताबों में कुरान चमकता है, कुरान में अल्लाह का फरमान चमकता है, आदत बना ले जो तिलावत कुरान की, अल्लाह की नज़रों में वो इंसान चमकता है. Now Alicia is coming for recitation of Holy Quran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق. حديث مباركة هي حب الوطن من الإيمان. Loving one's country, patriotism is a part of the sign of the faith. ملک سے محبت کرنا ایمان کا ایک حصہ ہے. Earn our rights and duties for the welfare of the society and the country. Now Iman is coming for speech on rights and responsibilities of citizens. Respected teachers, honorable madams and my dear fellows, Assalamu alaikum. I am very lucky today to have a chance to say some words on the topic, the responsibilities and the rights of the citizen. दिल से निकलेगी न मरकर भी वतन की उल्फत, दिल से निकलेगी न मरकर भी वतन की उल्फत, मेरी मिट्टी से भी खुशबुए वफा आएगी. Most of the people say, what has the country Pakistan given us? It is not the place to live on. Someone says, nothing is perfect in this country. Honorable teachers, I just want to ask a question. Who will take care of this country? Who will make clean this trash? When would we are able to compare our country with other countries? Every Pakistani want to become a millionaire or a billionaire. He or she want to grab a lot of perk, but no one want to share the burden of it. Rights always stands after the responsibilities. हम उठते हुए सूरज से मिलाते हैं आंखें, हम उठते हुए सूरज से मिलाते हैं आंखें, हम गुजरी हुई रातों का मातम नहीं करते. My dear fellows, it is our right to get education with enthusiasm. Tolerance is must. Our Qaide Azam Muhammad Ali Jinnah advised us to follow unity, faith and discipline. Love with knowledge is the theme of Allah and our beloved Prophet Hazrat Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hard work with passion to pay taxes promptly, to get education honesty, the fear of God are the basic rules. When we do hard work, we are able to pay taxes. So when our state is facilitate us, it will. It is our right to get standardized education. We should be treated when we are ill. Our right to get the security of life, property and honor. Always remember, rights always go with the responsibilities. So let's promise today, we will serve our country, we will do hard work, we will be the honest citizen, and the patriotism is the main essence. मदहोश नहीं बेदार है हम, हर आहट पर तैयार है हम. मदहोश नहीं बेदार है हम, हर आहट पर तैयार है हम. समझे ना कोई गाफिल हमें, वतन के पहरेदार है हम. शुक्रिया. As you all know, rights and responsibilities go hand in hand. To focus on. अरे मेरा चांद इधर आ मेरा बच्चा, दादी सत के पढ़ लिख कर बड़ा आदमी बनेगा. और कुछ खाया पिया तूने? दादी नाश्ता कर लिया, मैं आके पुलाव खाऊंगा. हाँ बेटा जरूर जा, बेटा जा अल्लाह की अमान में. दादी मैं भी स्कूल जाना चाहती हूँ. अब बावली हो गई है क्या, क्या करेगी स्कूल जाके? नहीं भाई की तरह पढ़ लिख कर डॉक्टर बनना चाहती हूँ. अरे बस बस बंद करिए खयाली पुलाव पकाना और जा अपनी माँ से पूछ के नाश्ता बना के नहीं, और सुन मेरा पानदान भी ला कर दे. जी अच्छा. अम्मा मुन्नी अभी बहुत छोटी है, उसको इस तरह मत झरगा करें, उसका दिल बहुत छोटा होता है. और अम्मा
मैंने मुन्नी के स्कूल के दाखिले की बात कर ली है। अरे गजब खुदा का नाम, माँ से पूछा ना मशवरा, तेरी बहने कभी स्कूल गई है जो तेरी बेटी जाएगी? अम्मा तालीम हासिल करना तो बुनियादी हक है, चाहे वो लड़का हो या लड़की। खास तौर पर लड़कियों की तालीम तो बहुत जरूरी होती है, और हमारे मुल्क का कानून भी हमें हक से नहीं रोकता, और हमारा मजहब भी। तो हम कौन होते हैं इन्हें हक से महरूम करने वाले? मगर बेटा, लड़का तो पढ़ लिख कर कमाता है, वालदैन का ख्याल रखता है, और मगर बेटी की तो शादी ही हो जाती है। इसलिए तो औरत की तालीम इसलिए ज़रूरी होती है, ताकि वो अपने घर को सोच बोझ के साथ चला सके, और अपने बच्चों की अच्छी तरबियत करे। पढ़ी लिखी बाशऊर नस्लें ही तो मुल्क का मुस्तकबिल है। हाँ बेटा, बात तो तेरी सही है। दादी आपका फोन है। अरे छोड़ इसे, आज से तू भी स्कूल जाएगी और पढ़ लिख कर बड़ी डॉक्टर नहीं बनना, और दादी का ख्याल रखेगी ना? जी बिल्कुल। As you all know, cleanliness is half of our faith, and we are too much lucky that our region commands us to clean our environment. So here, the class of 7 are coming here to perform a performance on this topic. So please welcome them. अरे यार आज तो बहुत मजा है यार, अब मैं बहुत थक गया हूँ यार। हाँ यार, मुझे पता था सीमा तुम्हारे लिए भी जूस लेकर आया, जल्दी खत्म करो, घर भी जाना है, देर हो रही है। चलो सही है, सो पाड़ता। अरे बेटे, ये आप लोगों ने क्या किया, जूस का डिब्बा नीचे फेंक दिया जमीन पर, ये तो आपको डस्टबिन में डालना चाहिए था। तो अंकल कोई मसले की बात नहीं है, यहाँ पर तो हम रोज आते हैं, रोज खा पी कर यहीं पर ही फेंकते हैं। तो बेटा ऐसे तो सारा ग्राउंड गंदा हो जाएगा। अंकल स्वीपर रोज सफाई करता है, जो कचरा हम यहाँ फेंकते हैं तो अगले दिन यहाँ पर होता ही नहीं है। तो बेटा ये आपको भी तो जिम्मेदारी है, जिस तरह आप लोग अपना घर साफ करते हैं, जिस तरह आप लोग अपना स्कूल साफ रखते हैं, उसी तरह अपना मोहल्ला, अपनी सड़कें, अपना पार्क, ये सब आप ही की तो जिम्मेदारी है। अंकल पर सफाई तो स्वीपर की जिम्मेदारी है ना? बेटा वो स्वीपर ये जॉब है, लेकिन एक अच्छा पाकिस्तानी और एक अच्छा पाकिस्तान के शहरी होने के नाते आप लोगों की भी जिम्मेदारी बनती है कि आप लोग कचरा ना फैलाएं, और अगर कोई और भी कचरा फैला रहा हो तो उसे भी रोकें कि ऐसा ना करें। जी अंकल, मेरे मामा बाबा भी हमेशा सफाई का खास ख्याल रखते हैं। बेटा अभी आपने देखा, अभी एक बच्चा पीछे कचरा डस्टबिन में डाल गया। अगर हम सब लोग ऐसे ही अपनी जिम्मेदारियों का खास ख्याल रखेंगे तो हम पाकिस्तान का कोना कोना साफ हो जाएगा। जी अंकल, आज से हम आपसे वादा करते हैं कि हम जिस तरह अपने घर से, अपने स्कूल से मोहब्बत करते हैं, उसी तरह अपनी पूरी जिम्मेदारी से इस बात का ख्याल रखेंगे कि हमें कूड़ा जमीन पर नहीं फेंकना है, बल्कि कूड़ेदान में फेंकना है। बेटा अब हमारा वक्त तो गुजर चुका है, लेकिन बड़े होकर आप लोगों ने इस मुल्क की बात और संभाल ली है। अगर छोटे उम्र से ही अपनी जिम्मेदारियों का ख्याल रखेंगे तो बड़े होकर एक अच्छे और जिम्मेदार शहरी होने का सबूत देंगे, और इस मुल्क को एक ऐसी जगह बना सकेंगे जहाँ पर हर बच्चे को एक रोशन और अच्छा मुस्तकबिल मिल सकेगा। चलो यार, ये कचरा डस्टबिन में फेंकिया, उनका शुक्रिया आपका कि आपने हमें हमारी जिम्मेदारियों का एहसास दिलाया। चलो बेटा मैं चलता हूँ, अपना ख्याल रखना। अफराद के हाथों में है अकवाम की तकदीर, अफराद के हाथों में है अकवाम की तकदीर, हर फर्ज है मिल्लत के मुकद्दर का सितारा। वी हैव रिस्पॉन्सिबिलिटी टू सेव एंड क्लीन आवर कंट्री, इट इज़ आवर राइट टू लिव विद फ्रीडम, एंड इट इज़ आवर राइट टू गेट एजुकेशन। सो आई वुड लाइक टू कॉल फातिमा मलिक फॉर स्पीच ऑन राइट एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी। सांसें तेरे नाम करते हैं, ऐ वतन हम तेरी अजमत को सलाम करते हैं। मोहतरमे प्रिंसिपल साहिबा, असातिज़ा कराम और मेरे अजीज साथियों, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम फातिमा है और मैं जमात हफ्तुम से ताल्लुक़ रखती हूँ। हर शहरी को अपने मुल्क में हुकूक हासिल हैं, और इसके साथ साथ इनकी कुछ जिम्मेदारियाँ भी होती हैं। हर शहरी की जान माल और इज्जत की हिफाजत हुकूमत की जिम्मेदारी है, और एक अच्छा शहरी होने की हैसियत से हमारा सबसे पहला फ़र्ज यह है कि हम हुकूमत के कवानीन का एहतराम करें और अपने इनकी पाबंदियों को खुशी से कबूल करें जो इन्होंने हम पर आयद किए हैं। हमारी जिम्मेदारी है कि हम हर किस्म का टैक्स वक्त पर अदा करें और जिस शहर में रह रहे हैं उसके कवानीन का बहुत एहतराम करें। मेरे वतन के उदास लोगों, ना खुद को इतना हकीर समझो, मेरे वतन के उदास लोगों, ना खुद को इतना हकीर समझो कि कोई तुमसे हिसाब मांगे, ना खुद को इतना कलील समझो कि कोई उठकर कहे ये तुमसे, वतन ही अपना हमें लुटा दो, वफाएं अपनी हमें थमा दो। हमारे दिल में बस एक खुदा है, झुके सरों को उठा कर देखो, कदम कदम को मिला कर देखो, आगे बढ़ा कर देखो,
एक ताकत तुम्हारे पास है, अगर गिर गए तो उठकर संभाल लेना। मेरे वतन के उदास लोगों, उठो चलो वतन संभालो। हमें चाहिए हर किस्म की बुरी और नापसंदीदा सोहबतों से दूर रहें। आओ मिलकर रहत करें कि अपना मुल्क पाकिस्तान का शुमार तरक्की याफ्ता मुल्क में लाएं और मेहनत करें। उस वक्त कौम को इस मुल्क की जरूरत थी, उस वक्त कौम को एक मुल्क की जरूरत थी, आज एक मुल्क को एक कौम की जरूरत है। आखिर में बस यही कहूंगी, बा अदब बा नसीब, बे अदब बे नसीब। शुक्रिया। हरम पाक भी है, कुरान भी है, कुछ बड़ी बात थी छोटे मुसलमान भी है। सो बीइंग अ गुड सिटीजन, इट इज आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी टू सर्व आवर कंट्री विद ज़ील। First, we should make a prosper, then we can talk about our right. Developed nations just serve, then they get reward. We will have fulfilled our kajri. Thank you.